सूखे खेत में एक धान का छोटा सा दाना तेज धूप में पड़ा था। चारों तरफ मिट्टी फटी हुई थी। दाना धीरे धीरे खत्म होने वाला था। तभी वहां एक नन्ही चिड़िया आई। उसने दाने को देखा और रुक गई। चिड़िया रोज नहर के पास से अपनी चोंच में पानी की बूंद लाती और दाने पर गिरा देती। दिन बीते, महीने बीते, वो दाना एक पौधा बना। फिर पूरा खेत हरा भरा हो गया। चिड़िया ने खेत के किनारे अपना घोंसला बना लिया। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक दिन तेज मशीन आई और पूरा खेत जोत दिया गया। चिड़िया दूर बैठकर सब देखती रही और रोने लगी, क्योंकि इतनी मेहनत के बाद भी आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।